मुझे जब खांसी होती है तो लंबे वक्त रहती थी। मैं आयुर्वेद में विश्वास रखती हूँ और कई प्रयोग करता रहता हूँ। खांसी के कई इलाज है पर सर्वोत्तम बताता हूँ आपको। किसी भी आयुर्वेदिक दुकान से सितोपलादी चूर्ण लेकर आए, उसे करीब आधा चाय चम्मच शहद में मिलाकर सुबह और शाम चाट ले। अगर कफ हो रहा हो तो चूर्ण लेकर हल्का गर्म पानी घूंट घूंट कर पी ले, चाय के जैसे, या थोड़ी चाय ही पी ले। लेने के घंटे डेढ़ घंटे कुछ ना खाएं पिए, और रात को तो चूर्ण लेने के बाद सोना है। 1 से 2 दिन में खांसी सही हो जाएगी। आपके भी फर्क पड़े तो कमेंट कर दीजिएगा ताकि औरों को भी फायदा हो।